क्या आपको पता है जो पटाखे होली और दिवाली में फोड़ते हैं उसे फैक्ट्री में कैसे तैयारी करते हैं? सबसे पहले पटाखे बनाने के लिए खांचे में कागज के बेलन को सजा लेते हैं और इनके ऊपर मिट्टी डालकर किल ठोकते हैं और इस पटाखे के अंदर बारूद भरा जाता है। फिर बारूद को दोबारा अच्छा से भरा जाता है ताकि पटाखे अच्छा बने और इन पटाखे के ऊपर भी मिट्टी डालकर अच्छा से जाम कर देते हैं और इनके ऊपर अलग अलग का रंग किया जाता है और इसे धूप में सूखने के लिए छोड़ दिया जाता है। फाइनली इन पटाखों में छेदा किया जाता है और इसमें एक छोटा सा धागा देकर कागज में लपेटते हैं और पटाखे तैयार हो जाते हैं। लेकिन पटाखे फोड़ना नहीं चाहिए, इसमें ध्वनि प्रदूषण होता है। क्या आपने कभी पटाखे फोड़े हैं? कमेंट करें।